क्या बेच रही हैं आप? क्या बेच रही हैं? सब्जी बेच रही हैं। आलू आलू प्याज हैं आपके पास? हाँ, मुझे आलू प्याज चाहिए। हाँ ले लो, आलू प्याज ले लो, पैसे दे दो। अबे चल बे, पैसे कोई नहीं है मेरे पास। हैं? पैसे नहीं है, हैं? पैसे नहीं है। अबे अबे चल बे भाई, आप मुझे फ्री में दे दो, पैसे नहीं है। अच्छा दे रहा हूँ, ये लो।